खाली इधर ही गर्दन के पास एक लंबी सांस लीजिए, ये छोड़ दीजिए, आप पूरा छोड़ दीजिए। हाँ, एक लंबी सांस लीजिए, एक लंबी सांस लीजिए। हाँ, छोड़िए, ढीला ये ढीला। हाँ, आप नहीं कीजिए। ये हमारा कभी नहीं होता है, पहली बार हुआ। बैक साइड में होइए। बैठ जाओ। हाँ, ऐसा पैर फोल्ड कीजिए दोनों। हाँ, ऐसा नहीं, पूरा जैसा हम लोग खाना खाते हैं। हाँ, बस कान के पास से हाथ रखिए।